एक बार की बात है जब टुन्नी चिड़िया अपने घर की ओर जा रही थी। तब उसे जाते जाते रास्ते में एक सांप मिला। सांप को देखकर टुन्नी चिड़िया बहुत घबरा गई। जब यह सांप देखा कि टुन्नी चिड़िया बहुत घबरा रही है, डरा रही है, तो सांप वहाँ से चला गया। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें।